हेलो दोस्तों, द कंपटीशन चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बात करने जा रहे हैं इस वीडियो में दो स्टेप्स में। पहले स्टेप्स में हम बात करेंगे बिहार विधानसभा कनीय लिपिक रिजल्ट जो हाल ही में आया है, उसके कुल सीट और उसका रिजल्ट का क्या कट ऑफ है उस पर हम बात करेंगे। साथ ही हम बात करेंगे टंकन परीक्षा इसकी कब होने जा रही है। और दूसरे स्टेप्स में हम बात करेंगे बिहार विधानसभा सचिवालय सहायक प्रारंभिक परीक्षा की जो कोटिवार सीटों की संख्या है उसका एक्सपेक्टेड कट ऑफ क्या होगा, यानी रिजल्ट जो आने वाला है उस पर क्या कट ऑफ होगा, उस पर हम अनुमानित बात करेंगे। साथ ही इसका रिजल्ट कब आने वाला है उस पर हम बात करेंगे। तो दोस्तों, मैं हूँ राजेंद्र राज। चलते हैं वीडियो के इन स्टेप्स पर। बिहार विधानसभा कनीय लिपिक का जो रिजल्ट आया है, पहले हम उसके परीक्षा पर बात करते हैं कि इसमें कुल 100 प्रश्न थे और इसमें कुल अंक जो थे आपको 400 थे, यानी एक प्रश्न के सही उत्तर में 4 अंक मिलना था और कुल अंक आपके हो गए 400। इसमें निगेटिव अंक भी था, यानी कि 1/4 निगेटिव था। एक प्रश्न के गलत होने पर 1/4 अंक कटते, यानी कि 4 क्वेश्चन के आंसर गलत होने पर आपके 1 अंक कटते। और इसमें जो रिजल्ट दिया गया है, हाल ही में जो रिजल्ट आया है, 10 गुना रिजल्ट आया है सीट के। सीट 17 सीट थे और 170 रिजल्ट आया है। और हम लोग पहले कैटेगरी वाइज इसमें कट ऑफ देखते हैं और क्या कट ऑफ गया है इसका कैटेगरी वाइज देखते हैं। तो पहले देखते हैं कि इसमें जो टोटल सीट था 17 सीट था, 11 मेल था, फीमेल आपका 6 थे। तो हम लोग कट ऑफ पे चलते हैं। तो जनरल कट ऑफ जो अब जनरल कैटेगरी का देखते हैं, इसमें 9 सीट थे, 6 मेल 3 फीमेल थे। तो जनरल कैटेगरी का हम कट ऑफ देख रहे हैं यहाँ पर 313.8 गया है मेल का, 313.8। जी हाँ, आप समझ गए होंगे और कोई खास ज़्यादा नहीं है। और 289.8 जो है फीमेल का कटअप गया है। ये जो देख रहे हैं आप फीमेल का कटअप 289.8। उसके बाद हम लोग बीसी कैटेगरी में आते हैं। इसमें मात्र 2 सीट थे, एक मेल एक फीमेल, और 307.5 टोटल कटअप गया है इनका मेल में। और फीमेल में जो कटअप गया आपका वो गया 272.9 गया है। उसके बाद एबीसी में आप जो देख रहे हैं 3 टोटल सीट थे, 2 + 1 मेल 2 एक फीमेल, 305.2 कटअप गया है। फीमेल का 265 कटअप गया, 265 दिखने रहा लेकिन 265 कटअप गया। और एससी का जो कटअप गया भैया 3 2 और 1 सीट थे इसमें। और एससी का कटअप जो गया है दोस्तों, जिसमें कि टोटल 3 सीट थे, 2 और 1, 275 कटअप गया है मेल का, 275.9 276 कह सकते हैं उसे। और फीमेल का जो कटअप गया 236.6 236.6 गया है। अब हम आपको इसका रिजल्ट स्क्रीन पर दिखा रहे हैं, आप उसे स्क्रीन शॉट कर सकते हैं। आप अपना रोल नंबर से, ये रहा आपके सामने रिजल्ट जो स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है। आप इसे स्क्रीन शॉट कर आप अपने रोल नंबर से मैच कर सकते हैं। दोस्तों, बिहार विधानसभा कनीय लिपिक का रिजल्ट जो आ चुका है और उसका जो टंकन यानी टाइपिंग टेस्ट होना है, वह जो होना है आपका हिंदी एवं अंग्रेजी की कंप्यूटर आधारित टंकन जांच परीक्षा जो होगी 12 फरवरी 2019 से पटना में आयोजित होगी। और इसके लिए जो एडमिट कार्ड है वो आपको 5/2/2019 से आपको 2 बजे अपराह्न से प्राप्त होंगे ऑनलाइन ही। और इसके लिए आप ऑनलाइन एड्रेस भी जान रहे हैं, www.vidhansabha.bih.nic.in, ये देख रहे हैं आप। और यहाँ से आप एडमिट कार्ड डाउनलोड करके आप अपने सेंटर पर पहुँच जाएंगे और टंकन देंगे और अभी से तैयारी आप लोग शुरू कर दें। बिहार विधानसभा सचिवालय सहायक प्रारंभिक परीक्षा का रिजल्ट कुछ ही दिनों में आने ही वाला है। इसमें भी जो रिजल्ट आने वाला है आपका वह 10 गुना आएगा, सीट के 10 गुना आएगा, यानी कि 554 सीट टोटल थे तो 540 रिजल्ट आएंगे। और पहले हम बात करते हैं इसकी परीक्षा पर बात करते हैं। इसमें कुल 100 प्रश्न थे, इसमें भी आपके कुल अंक 400 थे, यानी कि एक प्रश्न के सही उत्तर के लिए आपको 4 अंक मिलना था। कुल अंक हो गए आपके 400। और इसमें निगेटिव अंक भी था आपका 1/4 निगेटिव, यानी कि 4 क्वेश्चन के गलत होने पर, 4 क्वेश्चन के आंसर गलत होने पर आपके 1 नंबर काटे जाएंगे। तो दोस्तों, अब हम बात करेंगे कि इसका जो रिजल्ट आने वाला है उसका एक्सपेक्टेड कट ऑफ क्या हो सकता है, अनुमानित कट ऑफ क्या हो सकता है। ये 100% अनुमानित है, ये सही नहीं भी हो सकता, आगे पीछे हो सकता है, ये अनुमानित है। तो हम बात करते हैं कट ऑफ पर, रिजल्ट आने ही वाला है। तो दोस्तों, पहले हम सीट वाइज भी बात करते हैं। पहले भाई आपको एक अपील करना चाहूँगा, यदि आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें। साथ ही अगर आपको यह वीडियो पसंद आ रहा है तो ज़रूर इसे लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। तो दोस्तों, हम कैटेगरी वाइज हम कटअप पर बात कर रहे हैं, क्या कटअप हो सकता है। तो दोस्तों, जनरल कैटेगरी पर पहले मैं बात करता हूँ। ये जनरल कैटेगरी देख रहे हैं, इसमें टोटल 29 सीट
थे, 19 मेल और 10 फीमेल। तो इसका जो मेल का कट ऑफ है 300 अनुमान किया गया है। जी हाँ, 300 से अधिक नहीं जाएगा, 300 से जहाँ तक कम ही होने की संभावना है। तो दोस्तों फीमेल का कट ऑफ क्या होगा इसी जनरल में, तो 280 होगा आपका, और मेल में आपका 300 होगा। तो ये है कट ऑफ। ज़्यादा कट ऑफ नहीं जा रहा है इसलिए कि चूँकि क्वेश्चन ज़्यादा नहीं बने हैं और कम मार्क्स उठे हैं। और उसके बाद फिर हम देखते हैं बीसी का कट ऑफ क्या है। बीसी में चूँकि टोटल 2 ही सीट है, मेल में कोई भी सीट नहीं है, मेल में खाली है, इसलिए खाली यहाँ क्रॉस दिया गया है। और इसलिए फीमेल का जो कट ऑफ है मात्र 2 सीट के लिए 265 है, फीमेल का कट ऑफ 265 है। और ईबीसी का कट ऑफ क्या जा रहा है, ईबीसी देखेंगे 13 टोटल सीट है, 9 मेल है, 4 फीमेल है। और मेल का जो कट ऑफ है वो 290 है ईबीसी का, जिसको बीसी 1 भी कहते हैं हम लोग। और फीमेल का जो कट ऑफ है वो आपको 250 है, यानी 250 है। उसके बाद एससी कैटेगरी में जो देख रहे हैं आप, 9 टोटल सीट है और 7 और 3 टोटल आपके सीट इसमें बनेंगे मेल फीमेल। 260 इसका मेल का कट ऑफ जाएगा एससी में, और 220 कट ऑफ जा रहा है आपका फीमेल का एससी में। और एसटी का तो कोई सीट इसमें है नहीं, इसलिए इसमें नहीं दिखाया गया है। दोस्तों अगर आपको ऐसे मार्क्स आने की संभावना है तो आपका रिजल्ट का चांस पूरी तरह से बनता है। आप मेंस की तैयारी में लग जाएं। ऑल द बेस्ट आपको। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों इस वीडियो पर बने रहने के लिए।